चोरों की अब खैर नहीं। जो गाड़ियां चुराकर भागते थे, अब उन्हीं की कहानी का पर्दाफाश होगा। आज हम लाए हैं चोरी की गाड़ियों का पूरा खुलासा, जिसे देखकर खुद चोर भी कहेंगे अब तो गए काम से। तो चलिए देखते हैं कौन सी गाड़ी हुई है गायब और किसने उड़ाई बाजी। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं उसे पास कर दूंगी। लेकिन मेरी एक शर्त है, तुम्हें इस वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इसे अपने 5 सच्चे दोस्तों के साथ शेयर करना होगा। जाते जाते कमेंट में जय सरस्वती माता लिखना मत भूलना। यही रही चोरी की गाड़ी, पहचान लिया ना? अब इसकी हालत देखो, लगता है इसका तो पापड़ बेल ही दिया गया है और चोर अब सीधे कड़ाही में।